ପିଲାମାନେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ। ଆଶା କରୁଛି ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଭଲରେ ଥିବେ। ଆଜି ଆମେ ୱେଷ୍ଟଇଟର 2023ର ପ୍ରିଭିୟସ୍ ଇୟର କେମିଷ୍ଟ୍ରି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ଆପଣମାନେ ଗୋଟେ ଛୋଟ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରିବି, ଯେଉଁ ପିଲାମାନେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ନୂଆ କରି ଆସୁଛନ୍ତି ସେମାନେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବା ପାଇଁ ଜମାରୁ ଭୁଲିବେନି। ଯଦି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗିବ ନିଶ୍ଚିତ ଲାଇକ୍ କରିବେ ଏବଂ ଆପଣମାନେ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓକୁ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଦେଖିବେ ହେଲା। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ କ'ଣ କହିଛି, ସର୍ଫେସ୍ ଟେନସନ୍ ଅଫ୍ ଏ ଲିକ୍ୱିଡ୍ ଇଜ୍ ଡ୍ୟୁ ଟୁ। ତ ଆପଣଙ୍କର ସର୍ଫେସ୍ ଟେନସନ୍ଟା ଲିକ୍ୱିଡ୍ ମାନଙ୍କରେ କ'ଣ ପାଇଁ ହୋଇଥାଏ? ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ସେମ୍ ଟାଇପ୍ ଅଫ୍ ମଲେକୁଲ ମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଥିବା ଫୋର୍ସ ଓ ଆଟ୍ରାକ୍ସନ୍ କ'ଣ କହିଥାଉ ଆମେ, କୋହେସିଭ୍ ଫୋର୍ସ କହିଥାଉ। ଡିଫରେଣ୍ଟ ଟାଇପ୍ ଅଫ୍ ମଲେକୁଲ ମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଥିବା ଫୋର୍ସ ଓ ଆଟ୍ରାକ୍ସନ୍ କ'ଣ କହିଥାଉ, ଆଧେସିଭ୍ ଫୋର୍ସ କହିଥାଉ। ତ ଆପଣଙ୍କର ସର୍ଫେସ୍ ଟେନସନ୍ କ'ଣ ପାଇଁ ହୋଇଥାଏ ନା କୋହେସିଭ୍ ଫୋର୍ସ, ମାନେ ୱାଟର୍ ମଲେକୁଲ ଭିତରେ ଆପଣଙ୍କର ଫୋର୍ସ ଓ ଆଟ୍ରାକ୍ସନ୍କୁ କୋହେସିଭ୍ ଫୋର୍ସ ବୋଲି କହିଥାଉ ହେଲା। ତ ଆପଣଙ୍କ ଅପ୍ସନ୍ ନମ୍ବର ଡି ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ହୋଇଯିବ। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ପାଇଁ ଯିବା, କ'ଣ ଅଛି, ହ୍ୱିଚ୍ ୱାନ୍ ଅଫ୍ ଦ ଫଲୋଇଂ ଅକ୍ସାଇଡ୍ସ ରିଆକ୍ଟ ୱିଥ୍ ବୋଥ୍ ଏସିଡ୍ ଆଣ୍ଡ ବେସ୍। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଯେଉଁ ଅକ୍ସାଇଡ୍ଟା ବୋଥ୍ ଏସିଡ୍ ଆଉ ବେସ୍ରେ ରିଏକ୍ସନ୍ କରେ, ତ ଆପଣଙ୍କର କେଉଁ ଅକ୍ସାଇଡ୍ଟା କୁହନ୍ତୁ। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ମନେ ରଖନ୍ତୁ ଆଲୁମିନିୟମ୍ ଅକ୍ସାଇଡ୍ଟା ତା'ର ଫର୍ମୁଲା କ'ଣ, Al2O3 ହେଲା। ଏ ଆଲୁମିନିୟମ୍ ଅକ୍ସାଇଡ୍ଟା ଆପଣଙ୍କର ଆମ୍ଫୋଟେରିକ୍ ନେଚର, ଆମ୍ଫୋଟେରିକ୍ ମାନେ କ'ଣ, ଯେଉଁ ସବଷ୍ଟାନ୍ସଟି ଏସିଡ୍ ଆଉ ବେସ୍ ସାଙ୍ଗ ରିଏକ୍ସନ୍ କରିକି ଆପଣଙ୍କର ସଲ୍ଟ ଆଉ ୱାଟର୍ ଦେଇଥାଏ ତାକୁ ଆମେ ଆମ୍ଫୋଟେରିକ୍ ସବଷ୍ଟାନ୍ସ କହିଥାଉ ହେଲା। ତ ଆପଣଙ୍କର ଆଲୁମିନିୟମ୍ ଅକ୍ସାଇଡ୍ ଆପଣଙ୍କର ଆମ୍ଫୋଟେରିକ୍ ଇନ୍ ନେଚର। ତ ଆମେ ଦେଖିବା କି ଯେ ଆପଣଙ୍କର ଆଲୁମିନିୟମ୍ ଅକ୍ସାଇଡ୍ଟା କିପରି ଏସିଡ୍ ଆଉ ବେସ୍ ସାଙ୍ଗ ରିଏକ୍ସନ୍ କରୁଛି। ଆମେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଦେଖିବା ଆପଣଙ୍କର ଆଲୁମିନିୟମ୍ ଅକ୍ସାଇଡ୍ କିପରି ଏସିଡ୍ ସହ ରିଏକ୍ସନ୍ କରୁଛି ହେଲା। ଦେଖନ୍ତୁ Al2O3 ଛଅଟା HCl ସହ ରିଏକ୍ସନ୍ କରିବ, ତ ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ଆସିବ ନା 2AlCl3+3 ୱାଟର୍ ହେଲା। ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର ସଲ୍ଟ, ଆର୍ କେମିକାଲ୍ ନାଁ କ'ଣ କହିଲେ, ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର କେମିକାଲ୍ ନାଁ ହେଉଛି ଆଲୁମିନିୟମ୍ କ୍ଲୋରାଇଡ୍ ହେଲା। ତ ସେଇଭଳି ଆମେ ଦେଖିବା ଆପଣଙ୍କର ବେସ୍ ର କିପରି ରିଆକ୍ସନ୍ କରୁଛି, Al2O3+2NaOH ହେଲା। ତ ଆମର ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ ନାଁ ଆସିବ ନା 2NaAlO2+ ୱାଟର୍ ହେଲା। ତ ଆର କେମିକାଲ୍ ନେମ୍ କ'ଣ କହିଲେ, ସୋଡ଼ିୟମ୍ ଆଲୁମିନେଟ୍ ହେଲା। ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର ସଲ୍ଟ ଏବଂ ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର ୱାଟର୍। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଆଲୁମିନିୟମ୍ ଅକ୍ସାଇଡ୍ଟା ଏସିଡ୍ ଆଉ ବେସ୍ ସାଙ୍ଗ ରିଏକ୍ସନ୍ କରି ଆପଣଙ୍କର ସଲ୍ଟ ଆଉ ୱାଟର୍ ବାହାରୁଥିବାରୁ ତାକୁ ଆମେ ଆମ୍ଫୋଟେରିକ୍ ନେଚର୍ କହିଥାଉ ହେଲା। ତ ଅପ୍ସନ୍ ନମ୍ବର ଏ ଆପଣଙ୍କ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ହୋଇଯିବ। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପାଇଁ ଯିବା, କ'ଣ ଅଛି, ଦ ନେଚୁରାଲାଇଜେସନ୍ ରିଏକ୍ସନ୍ ବିଟୱିନ୍ ଏନ୍ ଏସିଡ୍ ଆଣ୍ଡ ବେସ୍ ଇଜ୍ ଏ ଟାଇପ୍ ଅଫ୍। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ନେଚୁରାଲାଇଜେସନ୍ ରିଏକ୍ସନ୍ଟା, ତ ଆମେ ଗୋଟେ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ ନେବା କ'ଣ ଅଛି, ତ ଆମେ ଦେଖନ୍ତୁ ନେଲେ କ'ଣ, HCl ଏସିଡ୍ ନେଲେ ଗୋଟେ NaOH ନେଲେ ହେଲା, ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ଆସିବ, NaCl ବାହାରିବ ଏବଂ ୱାଟର୍ ଆସିବ ହେଲା। ଏହା ନୁହେଁ କି ତ ଆପଣଙ୍କର ସଲ୍ଟ ୱାଟର୍ ବାହାରୁଛି, ଏଇଟା ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ କ'ଣ ଡବଲ୍ ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ ରିଆକ୍ସନ୍ ନୁହେଁ ନା। ତ ଦେଖନ୍ତୁ Naଟା ଆପଣଙ୍କର Clକୁ ଡିସପ୍ଲେସ୍ କରି ନେଇଗଲା, ସେଭଳି ଆପଣଙ୍କର ୱେଜ୍ଟା ଏଇଜକୁ ଆପଣଙ୍କର ଡିସପ୍ଲେସ୍ କରି ନେଇଗଲା। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଡବଲ୍ ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ ରିଆକ୍ସନ୍ ହେଲା, ଅପ୍ସନ୍ ନମ୍ବର ଏ ଆପଣଙ୍କର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ହୋଇଯିବ। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ପାଇଁ ଯିବା, କ'ଣ ଶିଖିବା, ହ୍ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ନେମ୍ ଅଫ୍ ଦ ଗ୍ରାଫ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଡ୍ରନ୍ ୱେନ୍ ଦ ଟେମ୍ପରେଚର୍ ଇଜ୍ କ୍ୟାପ୍ଟ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ। ତ ଆପଣଙ୍କର ଯେତେବେଳେ ଗୋଟେ ଗ୍ରାଫ୍ ଡ୍ରନ୍ କରାଯାଏ ଟେମ୍ପରେଚର୍ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଥିଲାବେଳେ, ତ ସେଇ ଗ୍ରାଫ୍ ଆମେ କ'ଣ କହିଥାଉ, ତ ଆଇସୋଥର୍ମ। ଆଇସୋଥର୍ମ ମାନେ କ'ଣ, ଯେତେବେଳେ ଆପଣଙ୍କର ଟେମ୍ପରେଚର୍ଟା କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଥାଏ ହେଲା। ଅପ୍ସନ୍ ନମ୍ବର ଏ ଆପଣଙ୍କର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ହୋଇଯିବ। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ପାଇଁ କ'ଣ ଅଛି ଦେଖିବା, ହ୍ୱାଟ୍ ହ୍ୟାପନ୍ସ ଟୁ ଦ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋ ପଜିଟିଭ୍ କ୍ୟାରେକ୍ଟର୍ ଏଲିମେଣ୍ଟସ୍ ଅନ୍ ମୁଭିଂ ଫ୍ରମ୍ ଲେଫ୍ଟ ଟୁ ରାଇଟ୍ ଇନ୍ ଏ ପିରିଓଡିକ୍ ଟେବୁଲ୍। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ପିରିଓଡିକ୍ ଟେବୁଲ୍ ଦେଖିବା, ଯଦି ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଲେଫ୍ଟ ଟୁ ରାଇଟ୍ ଏଲଙ୍ଗ୍ ଏ ପିରିଅଡ୍, ସେତେବେଳେ ଆପଣଙ୍କର ଆୟୋନାଇଜେସନ୍ ଏନର୍ଜିଟା ବଢ଼ି ବଢ଼ିଯାଏ, ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନ୍ ଆଫିନିଟି ବଢ଼ି ବଢ଼ିଯାଏ ଏବଂ ଆଟମିକ୍ ସାଇଜ୍ଟା ଆପଣଙ୍କର କମି କମିଯାଏ, ଏବଂ ଆଉ କ'ଣ ରହିଲା, ଆପଣଙ୍କର ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋ ନେଗେଟିଭିଟି ଆପଣଙ୍କର ବଢ଼ି ବଢ଼ିଯାଏ। ଯେହେତୁ ଆପଣଙ୍କର ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋ ନେଗେଟିଭିଟା ବଢ଼ି ବଢ଼ିଯାଏ, ତ ଆପଣଙ୍କର ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋ ପଜିଟିଭ୍ ପଚାରିଛି, ତାହେଲେ ତା'ର ରିଭର୍ସଟା ହେବ, ତ ଆପଣଙ୍କର ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋ ପଜିଟିଭ୍ଟା କମି କମିଯିବ, ଡିକ୍ରିଜେସ୍, ଅପ୍ସନ୍ ନମ୍ବର ବି ହେଲା। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଦେଖିବା ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ଅଛି, ଦ ଏଲିମେଣ୍ଟ ହେଭିଂ ଟେଟ୍ରା ଆଟମିକ୍ ଆଟମିସିଟି ଇଜ୍। ତ ଆମର କେଉଁ ଏଲିମେଣ୍ଟଟା ସବୁବେଳେ ଟେଟ୍ରା ଆଟମିକ୍ ଆଟମିସିଟିରେ ଥାଏ, ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ କୁହନ୍ତୁ, ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଆପଣ କେମିତି ଲେଖନ୍ତି, H2 ଲେଖନ୍ତି, H2 ମାନେ କ'ଣ, ଆର୍ ଆଟମିସିଟି ଆପଣଙ୍କର 2 ହେଲା। ଆପଣଙ୍କର ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ସବୁବେଳେ H2 ଫର୍ମରେ ଏକ୍ଜିଷ୍ଟ କରେ, ତ ଆପଣ ସିମ୍ପଲ H ଲେଖନ୍ତି ହିଲିୟମ୍, ତ ଆର କୌଣସି 2 ଲାଗେ ନାହିଁ, ତ ଆର ଆଟମିସିଟି 1 ହେଲା। ସେଇଭଳି ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ କ୍ଲୋରିନ୍ Cl2, ତ ଆପଣଙ୍କର କ୍ଲୋରିନ୍ ମଧ୍ୟ 2, ଆଟମିସିଟି 2 ହେଲା। ଫସ୍ଫରସ୍ ଆପଣଙ୍କର ଆଟମିସିଟିଟା 4 ହେଲା। ତ ଆପଣଙ୍କର ପଚାରିଥିଲା କ'ଣ ନା ଟେଟ୍ରା ଆଟମିକ୍ ଆଟମିସିଟି, ତ ଅପ୍ସନ୍ ନମ୍ବର ସି ଆପଣଙ୍କର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ହୋଇଯିବ ହେଲା। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ପାଇଁ ଯିବା, କ'ଣ ଦେଖିବା ଅଛି,
The element with atomic numbers 35, 53 and 85 are. तो जो element गुड़ी करो, atomic number 35, 53 and 85, तक हमें को ग्रुप रे include करूँ. तो देखो आपन को 35 एवं 53 जो कोई ली, इगुड़ी आपन को 70 number group रे आउजी. 70 number group टा आपन को कौन? Halogen group. हैला, option number D आपन को right answer नहीं जीबो. Next question में जो कौन है देखिए आजी. Which of the following element will become stable after losing an element. को element टा तारो बाह्यतम कक्षरु गुटे इलेक्ट्रॉन त्याग करबा परे स्टेबल होई थाए. आपनकर हीलियम रो माने कोन आपनकर दुईटा इलेक्ट्रॉन थाए दुईटा इलेक्ट्रॉन माने से ऑलरेडी इनर्ट गैस हे रहला हला. आपनकर आयोडीन भी होबोनी तो एटा आपनकर होबोनी. सोडियम देखंतु सोडियम कर तारो लास्ट तारो बाह्यतम कक्षरे गुटे इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा थाए. यदि से गोटे इलेक्ट्रॉन त्याग कर दो ताले से स्टेबल हे जीवो. ऑप्शन सी आपनकर राइट आंसर हे जीवो हला. नेक्स्ट क्वेश्चन पई जीवा. आयोनिक कंपाउंड्स कंसिस्ट्स ऑफ डैश चार्जेस. तो देखंतु आपनकर आयोनिक कंपाउंड कोन कहले NaCl कोन सिंपल टा हला. तो हमें एको दि ब्रेक डाउन करिबा तो हमर को आयन दबो Na+ आयन दबो एवं Cl- आयन दबो. तो आपनकर अपोजिटली चार्ज होउछि हला. तो आपनकर ऑप्शन नंबर ए राइट आंसर जे अपोजिटली चार्ज. नेक्स्ट क्वेश्चन पई जीवा. द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ एन एलिमेंट m इज 284 इन मॉडर्न पीरियडिक टेबल. द एलिमेंट इज प्लेस्ड इन व्हिच ग्रुप. तो देखंतु आमे सब इलेक्ट्रॉन काउंट करि दबा 284 आपन केते होची 14 होची. तो 14th ग्रुप रे आपन को से इलेक्ट्रॉन रहइबो. ऑप्शन नंबर सही एलिमेंट रहइबो. ऑप्शन नंबर सी आपन को राइट आंसर हे जइबो हला. नेक्स्ट क्वेश्चन पई जइबा. द होमोलिटिक फिजन ऑफ ए कोवेलेंट बॉन्ड. तो आपन एतबे होमोलिटिक माने भांगीबे गुटे कोवेलेंट बॉन्ड आपन एतबे होमोलिटिक भांगीबे तो से रेडिकल दबो हला. माने आपन को ऊपर एमे डॉट डॉट इलेक्ट्रॉन आपन को रहइबो कोनस आयन दबो. जे आपन हेटेरोलिटिक ला को भांगीबे त आपन को आयन दबो. जे आपन होमोलिटिक भांगीबे त आपन को रेडिकल दबो. ऑप्शन नंबर फ्री रेडिकल हला. ऑप्शन नंबर सी आपन को राइट आंसर हे जइबो. नेक्स्ट क्वेश्चन पई जइबा. Which of the following substances is not an aromatic compound. तो आपनकर एमानक मधुर कोट आपनकर aromatic compound नहि. तो आपन सिंपली जानि जेबे बेंजीन आपनकर aromatic compound, नाफ्थालिन आपनकर मधुर aromatic compound, anthracene आपनकर मधुर aromatic compound, किंतु hexene आपनकर aromatic compound नहि. एटा आपनकर aliphatic हला. नेक्स्ट क्वेश्चन पई जेबा. Heating of carbonate ores to remove carbon is called. कार्बोनेट ओर रु कार्बन को काढिबा रे हम को प्रोसेस रे काढि थाउ. तो आपन को कैल्सिनेशन कैल्सिनेशन प्रोसेस रे हमें कार्बोनेट ओर रु हमें कार्बन को निष्कासित करि थाउ हला. नेक्स्ट क्वेश्चन पई जेबा. कोन देखबा आछि आईयूपीएस नेम ऑफ. तो आपन को एमिति एलिमेंट अछि हला. तो आपन नंबरिंग केमिति करि देखंतु. तो स्टार्टिंग आपन एउट करिवे हला 1 2 3 4 5. तो आपन को सी एच 3 दीटा अछि आपन एमिति कर देबे सी एच 3 4 5 एटा आपन को 5 रहला. तो देखो तो आपन को एटा कोडे ठीक होउछ. तो आमे सब बेले कोन गुटे अल्काइल ग्रुप आमे फास्ट लेखिया कथा. तो आमे फास्ट लेखिया कोन ना 4 लेखिबा 4 सी एच 3 मिथाइल ग्रुप 4 मिथाइल लेखिले हला. तापर आपन को हाइफन दे देबे. तो 1 को 2 2 पाखर आपन को ठीक हाइफन देबे काहे ना आपन को डबल लागि छि ईएन लेखिबे EN एवं देखंत आपन केतुरा कार्बन होउ 1 2 3 4 5 टा. तो आ काम ऑलरेडी सारि दिजु ना आमे मिथाइल लेखिलु आमे ऑलरेडी आ काम सारि दिलु ला. तो आपन बाकी रहला केतुरा 5 टा कार्बन रहला. तो 5 टा कार्बन बाय आमे एठी को लेखिबा ना पेंट लेखिले. बाकी आपन डबल बॉन्ड थिबा जुर आमे EN लेखिले ला 2 पेंट हला पेंट EN. तो आपन ऑप्शन नंबर बी राइट आंसर हे जइबो. नेक्स्ट क्वेश्चन पई जइबा. कोन कोन अछि द कंजुगेट एसिड ऑफ NH2- इज. तो मत फास्ट कहिले वाटर रो कंजुगेट एसिड कोडा को कहिले. तो आपन को सी एच 3 ओ प्लस काहे कि ना आमे गुटे एच प्लस आयन अदर ऐड कोले हमरो कंजुगेट एसिड कोइ थाउ. जदि आमे एच प्लस आयन टा अदर काडी थाउ आमे ताको कोन थाउ ना कंजुगेट बेस कोइ थाउ. तो आपन को एच NH2- माइनस कोइ छि आमे गुटे एच प्लस ऐड करिबा तले आपन को हेटा कंजुगेट एसिड हेबो हला. तो देखो तो आपन को कोटा हेबो ना NH3. जे हमें NH2 रे हम H+ ऐड करिबा तो आपन को NH3 हेजबो. ऑप्शन नंबर ए आपन को राइट आंसर हेजबो हला. नेक्स्ट क्वेश्चन पई जबा. तो मते कहले वाटर आपन को कंजुगेट बेस कोटा आपन माने कमेंट से कमेंट करंतु वाटर रो कंजुगेट बेस कोटा. देखो तो आपन को नेक्स्ट क्वेश्चन को कहला व्हिच ऑफ द फॉलोइंग एलिमेंट्स ऑकर फ्रीली इन नेचर. तो मते फर्स्ट कहले आपन को टोटली पीरियडिक टेबल टोटल हमर केतुरा एलिमेंट 118 एलिमेंट सेति मधरा में 92 एलिमेंट को हमें नेचर रे पाई थाउ हला.
एवं आपंकर गैसियो स्टेट रे 11टी आपंकर एलिमेंट गैसियो स्टेट रे हमर नेचर रे थांती हैला। तो आपन देखन सेथि मध्यर सल्फरटा आपंकर फ्रीली आमे पाई थाउ नेचर रे। ऑप्शन नंबर बी आपंकर राइट आंसर हे जिवो। नेक्स्ट क्वेश्चन पई जिवा, द कुकिंग गैस इज मेनली ए मिक्सचर ऑफ द फॉलोइंग टू गैसेस। तो देखो आपंकर जो कुकिंग गैस रहउची मेनली आपंकर जो एलपीजी गैस यूज करउचोनी सेतिर आपंकर ब्यूटेन भी रहउची एवं आपंकर प्रोपेन मध्य रहउची। आछ मते कहिले आपन जो गोबर गैस यूज करउचोनी सेतिर आपंकर को गैस अधिक रहउची मिथेन गैस रहउची एवं हाइड्रोजन सल्फाइड मध्य रहउची कार्बन डाइऑक्साइड रहउची हैला। हेटा आपंकर एनारोबिक माने एनारोबिक रिएक्शन आपंकर गोबर गैस तयार होइथाय हैला। नेक्स्ट क्वेश्चन पई जिबा, फ्रॉम द फॉलोइंग व्हिच वन इज एग्जांपल ऑफ केमिकल रिएक्शन। तो इमान के मधर आपनकर कोटा केमिकल रिएक्शन, केमिकल रिएक्शन माने कोन आपनकर रिएक्टेंट थिबो हेटा रिएक्शन करिके आपनकर प्रोडक्ट आस्तु हला। तो ग्रेप्स गेट फर्मेंटेड आपनकर गुटे कोन जो अंगुरु पचिस बे आपनकर रिएक्शन होय कि तो एटा पको ठीक अछि। ब्रेकडाउन ऑफ फूड तो आपनकर रिएक्टेंट प्रोडक्ट आपनकर आस्तु ठीक अछि। फॉर्मेशन ऑफ कड तो जो आपनकर दही जो फॉर्मेशन करछन्थि तो आपन हेटा केमिकल रिएक्शन हला। आपनकर तीनटा को ठीक अछि तो आपनकर ऑल ऑफ द अबव टाइट आंसर हे जिवो हला। नेक्स्ट क्वेश्चन पई जिबा, रिएक्शन इज सेड टू बी इन इक्विलिब्रियम व्हेन। तो देखो आपनकर केते बेले रिएक्शन टा को हम इक्विलिब्रियम कहिथाउ जते बेले आपनकर रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ रिएक्टेंट्स टू द प्रोडक्ट्स इज इक्वल टू द रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ प्रोडक्ट टू द रिएक्टेंट्स। तो आपनकर ऑप्शन नंबर ए राइट आंसर हे जिवो हला। नेक्स्ट क्वेश्चन पई जिबा, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग आर एक्जोथर्मिक रिएक्शन। तो आमर आ मध्य कौटा एक्जोथर्मिक रिएक्शन, एक्जोथर्मिक रिएक्शन मैंने कौन कहे तो आपंकर जो रिएक्शन आपंकर हिटटा बाहर को आसे है। तो आपंकर एंडोथर्मिक रिएक्शन कौन कहे एंडोथर्मिक रिएक्शन मैंने आपंकर हिटटा आवश्यक कैर रिएक्शन बाकी आपंकर एक्जोथर्मिक रिएक्शन आपंकर हिटटा इजेक्ट हुए। तो देखो आपंकर कौटा हम ना रिएक्शन ऑफ वाटर विथ क्विक लाइम ये आपंकर हिट बाहर ठीक अच्छे। डायल्यूशन ऑफ एन एसिड तो आपको ये भी ठीक अच्छे कहीं आप गोटे एसिड को डायल्यूट कर तो आप गोटे निहाती हिट बाहर है। ऑप्शन नंबर वन ठीक अच्छे, टू भी ठीक अच्छे। इवेपोरेशन ऑफ वाटर ये आपकी ये आपको हम ना तो सब्लिमेशन ऑफ कैम्फर ये आपको हम ना है। तो आप कौटा है वन एंड टू है। ऑप्शन नंबर ए आप राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। तो ये आप केमिस्ट्री किछटा क्वेश्चन जदि आपको ये प्रिवियस क्वेश्चन भल लगुच तो आप निश्चित भाव में टेलीग्राम ग्रुप रे जॉइन हूँ। आम टेलीग्राम ग्रुप रे आमे प्रिवियस क्वेश्चन शेयर कर दूचु। जदि आपने OSSSR कंबाइंड रिक्रुटमेंट एग्जामिनेशन फॉर लाइफस्टाइल इंस्पेक्टर फॉरेस्टर फॉरेस्ट गार्ड RI ARI ओमिन स्टैटिस्टिकल फील्ड सर्वेयर ICDS जेकोसी एग्जाम होना कहीं आपड़ जब प्रिपेरेसन होती आम टेलीग्राम ग्रुप जॉइन हूँ और आम चैनल सब्सक्राइब करूँ रेगुलर क्लास करूँ। आम डेली आपंपाई प्रिवियस क्वेश्चन आलोचना करुँ ताहित आम नुआ क्वेश्चन डिस्कसन करुचु। तो आपने चैनल को भल पाए दिवत और कमेंट सेक्शन आप कमेंट करूँ जो आपड़ो किपर लगेगा। तो आज भी ये रोची जगन्नाथ देखा आउ गए नियो भिडियो।